सो गाइस ये फ़ोन देख सकते हो आईफोन 11 प्रो, और इसका बैक ग्लास आप देख सकते हो इतना ज़्यादा क्रैक हो चुका है, मतलब जगह जगह से टूट चुका है ये देखो। तो आप लोग कमेंट करके मेरे को बताओ इसका रिप्लेसमेंट कॉस्ट कितना आता है, अगर कंपनी से करवाएं तो कितना आएगा और आफ्टर मार्केट में करवाएं तो कितना आएगा। तो जल्दी से फटाफट से मेरे को कमेंट करके बताओ, नुकसान बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो आफ्टर मार्केट करवाना चाहिए अब 2-3 साल बाद में, या फिर कंपनी से ही ठीक करवाना चाहिए। जल्दी से यहाँ पे कमेंट करो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो।